ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਤੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਗਿਲਾ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਜੀ? ਉਹ ਗਿਲਾ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਜਦ ਤੱਕ ਜਿਉਂਦਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਉਣਾ, ਉਹਨੇ ਬੜੇ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਮਿਲਣਾ। ਮੇਰੇ ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਮਤਭੇਦ ਨਹੀਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਘਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੇ ਉਹ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੀਤ ਆ ਇੱਕ, ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦਦੇ ਖੁਦਾ ਵਰਗੇ, ਇੰਜ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦੁਆਰ ਵਰਗੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਕਿਹੜਾ ਯਾਰ ਸੀ ਤੇਰਾ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਬਚਪਨ ਦਾ ਯਾਰ, ਤੂੰ 10 ਮਿੰਟ ਲਈ ਉਹਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਯਾਰ ਤੂੰ ਸੱਚ ਤਾਂ ਲਿਖਦੇ। ਅਤੇ ਜੈਦੇਵ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾਓ। ਬਾਈ ਜੀ ਨੇ ਗੀਤ ਜਦੋਂ ਸੁਣਾਇਆ, ਉਹ ਜੈਦੇਵ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਉਂਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਵੀ ਆਪ ਗੁਰਦਾਸ ਕੋ ਗਾਤੇ ਹੋ ਜਾਂ ਗੁਰਦਾਸ ਆਪ ਕੋ ਗਾਤਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਆਈਏ, ਮਰ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਰੋਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਵੀਂ ਮਾਨ ਜੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਹ ਆ। ਸੱਜਣ ਜੀ ਮੇਰੇ ਗੀਤਾਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਨਾ, ਡੂੰਘੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਾਲਿਆ ਮੁੜਕੇ ਆਇਆ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ 'ਤੇ ਕਬਰੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਪਰ ਸੱਥਰ ਕਿਸੇ ਵਸਾਇਆ ਨਾ। ਬਾਈ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਕੋਈ ਗਿਲਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੀਤ ਵੀ ਗਾਏ ਆ। ਉਹਨੇ ਗੀਤਾਂ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ਼ਕੇ ਦੀ ਤਾਸ਼ ਖੇਡੀ, ਪੱਤੇ ਪੁੱਠੇ ਪੈ ਗਏ, ਮੰਗੀਆਂ ਸੀ ਬੇਗੀਆਂ ਅਤੇ ਗੋਲੇ ਹੱਥੀਂ ਰਹਿ ਗਏ, ਹੁੰਦਾ ਤਾਸ਼ ਦੁੱਕੀ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ, ਜਗ ਤਾੜੀ ਮਸ ਮਾਰਸਿਆ, ਕੰਧਾਂ ਵੀ ਰੂਈਆਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਵਾਹ ਜੀ, ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵੱਲੋਂ ਅਵਾਰਡ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਅਰਜਨ ਅਵਾਰਡ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਰਾਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਕੋ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਲੀਲ ਦੇ ਪੱਥਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਾਮ ਬਣਾਇਆ, ਇੱਕ ਰੱਖਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਣ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜੀ। ਅਵਾਰਡ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਗਿਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਰਾਹੀਂ, ਹਾਂਜੀ, ਵੀ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਪਨੀ ਤੋਂ ਭਾਈ ਸੂਫੀ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਮਤਲਬ ਅੱਤਵਾਦੀ ਆ ਗਏ, ਹੋਰ ਲੜਕੇ ਗਾ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਰਟਾਂ ਸੀ ਤਾਂ ਲੋਕ ਭੱਜ ਗਏ। ਮਤਲਬ ਬਾਈ ਸੂਫੀ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋ ਮੈਨੂੰ। ਬਾਈ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਗੀਤ ਗਾਇਆ ਮਿੱਤਰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ 200 ਰੁਪਇਆ ਬਾਈ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੌੜ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਆਮ ਸਧਾਰਨ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਮੁੰਡੇ ਗਏ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸੂਫੀ ਸਾਨੂੰ ਗੀ ਸਲਾਹ, ਹਾਂਜੀ, ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਾਰਾ ਡੇਟਾ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਾਰਾ ਡੇਟਾ ਸੁਣਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ। ਉਹ ਖਾੜਾ ਅੱਜ ਵੀ ਪਿੰਡ ਬੋਦੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਾਰਾਂ ਡੇਟਾਂ, ਕਰਦੀ ਪਈ ਰੋਜ਼ ਉਡੀਕਾਂ, ਰਾਂਝਣ ਮਿਲਵਾ ਦੇ ਰੱਬਾ, ਪਾਵੀ ਨਾ ਦੂਰ ਤਰੀਕਾਂ। ਇਹ ਗੀਤ ਦੇ ਬੋਲ ਹਰ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ ਸੁਣੇ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਇੱਕ ਲੋਕ ਗੀਤ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਅਤੇ ਗਾਇਆ ਜਨਾਬ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਫੀ ਹੋਰ ਗੀਤ ਹਿੱਟ ਸੁਪਰ ਹਿੱਟ ਹੋਏ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਧੜਕਣ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਟੀਮ ਸ਼ਹਿਰ ਗਿੱਦੜਵਾਹਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸ੍ਰੀ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬ੍ਰਦਰ ਬਾਬਾ ਨਛੱਤਰ ਸੂਫੀ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਨਵੀ ਮਾਨ ਸਿੰਘ, ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਧੜਕਣ ਪੰਜਾਬ ਦੀ 'ਤੇ ਬਾਬਾ ਨਛੱਤਰ ਸੂਫੀ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਧੜਕਣ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀ ਆਇਆ, ਨਵੀ ਮਾਨ ਜੀ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਜੀ ਆਇਆ। ਹਾਂਜੀ, ਨਵੀ ਮਾਨ ਜੀ ਆਏ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨੇ ਆ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਰੇ, ਫਿਰ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਮੈਂਬਰ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ? ਅਸੀਂ 4 ਭੈਣਾਂ ਸੀ, 4 ਭਰਾ ਸੀ, ਜਿਹ 'ਚੋਂ 2 ਭਰਾ ਸੀ ਜਿਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਵੀਰ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਸਰਦਾਰ ਮੇਜਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬੈਂਕ 'ਚ ਲੱਗੇ ਸੀ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਆ, ਪਰ ਪਰਿਵਾਰ ਅੱਜ ਵੀ ਹੀ ਇਕੱਠਾ ਜਦ ਦਾ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਸੀ, ਕੋਈ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਵੰਡ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ, ਕਿ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਸਾਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ 99 ਨੰਬਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਸਨ, ਮਤਲਬ ਸਾਡੀ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਸੀ 22 ਭੈਣ, ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਵੱਡੀ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਛੋਟੇ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਵੀਰ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ 2 ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸੀ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ 99 ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਹੋ ਜੀ? ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਂ ਕਮ ਸਿੰਘ ਗਾ, 2 ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਛੋਟੀਆਂ, ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ 6ਵੇਂ ਨੰਬਰ 5ਵੇਂ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ
जे अठ भैन भरा भरावान छोटे हो तुम सारे भरावान छोटे कि मैं अपने आप में बड़ी खुशी है हाँ जी कि मैं लम्मा टाइम बाई सूफी नाल काम करन दा तुरन दा लोकां नाल मिलन दा मौका मिलिया यानी कि तुसीं उहनां दे नाल अक्सर ही रहिंदे सी हाँ जी हाँ जी अक्सर ही प्रोग्राम दे उपर जी ते उहनां नूं गाउण दा शौक किवें पैदा होया सी जिवें कि कोई तुहाडे परिवार विचों पहलां गाउण दा शौक रखदा सी उह कारण सी जां कोई होर कारण सी जी साडे जिहड़े नाना सी उहनां दे उस टाइम जदों दरगाहां हुंदियां सी उहनां ने साडे नाना जी नचदे हुंदे इक फक्कड़ टाइप जी उन्होंने उपर ही जब मैंने बाई ने दसा कि मैं बड़ा उन्होंने वेखना तो मैं शौक होया फिर उन्होंने जेडे उस्ताद फकीर मुहम्मद फकीर से वो एक तुंबे के उपर गाया करते उन्होंने उन्होंने गुरु मनिया तो इस तरह जी उन्होंने गायकी का जो शुरुआत होया पढ़ते पढ़ते शौक पैसे उन्होंने गाने का हाँ पढ़ते पढ़ते गुरदास मान तो ये गुरदास मान दो क्लासा अगे से पिछे से उन्होंने जोड़े छोटे भरा ने गुरपंथ सिंह मान ये कट्ठे क्लास मैट सी हाकम सूफी के दोने तो अक्सर ही इन्हों जो स्कूल के गाने का शौक साढ़े शमशान घाट ने उत्थे चले जाना दोनों ने लोई की बुक्कल होंगी तो वो जी जिन डफली कह दें आप दोनों के कोले होनी तो दोनों के ही घर इन चीज़ों लाइक नहीं करते होंगे से उस टाइम तो पंजाबी जिन्हों आप कहने यार कंजर टाइप कंजर किता कहने हाँ जी जटा ने मुंडे कंजर किते वे जा रहे कंजर टिपे दो मेरा जेडे फादर सरदार करतार सिंह सी मेरी माता गुरदयाल कौर सी वो भी मतलब घर वालों भी होंदे सी भी यार तू पढ़ लिख के कोई सर्विस कर पर उन्होंने नाल नाल माँ प्यो की जो इच्छा सी वो भी पूरी की ड्राइंग टीचर हुए उन्होंने सेवा की तो जी गायकी की लाइन आ जी गल कर रहे आप शमशान घाट की फिर उस जगह पर उन्होंने दोनों ही कंजर ने गिदड़वा का ना इन्ना रोशन किया हाँ जी तो गुरदास की फैमिली भी बड़ी खुश है तो साड़ी फैमिली भी बड़ी खुशी है कि सानू साढ़े परिवार के सिख जमे पले है कि देश विदेश दे विच हाँ जी जिते कोई साढ़े फादर नू नहीं जानता सी साड़ी माता नू जो कोई सर्ज करता तो वो साड़ी माँ का ना आता सानू बड़ा फख्र होता कि साड़ा भरा जमया तो यह एक बहुत वड्डी गल है उस किते दे नाल इक डफली दे नाल इन्होंने एक नाम नू रोशन किया बहुत वड्डी गल जिम्मे कि दोनों ने इकट्ठे गाना शुरू कर एक सन की गल है जो कट्ठे जिम्मे शमशान घाट के जाते कि सन दिया गल जी ये बड़ी लम्मी टाइम की गल है इन्होंने कट्ठे चले जाना ज्यादा जो गाँव का इन्हों प्राप्त मिले जितों बीज जिन वाह वाह कह दें स्रोतों की ताड़ियाँ मुकद्र खोल दें हाँ जी वो हबोर का इलाका जी अज भी तुम कि जिक्र करो कि इन्होंने सारी सारी रात मेला होना उत्थे उन्होंने नाइट करवानी सुखी कुंडल ते एक जोगिंदर गोलू कहते हूँ एस पी साहब ने बाद चो भर्ती हुए है इन्होंने इन शो करवाने हबोर के शहर के मैं अपनी जिंदगी बड़ा छोटा जाता से मैं मौका मिले जाने का जी जी क्यों साढ़े कोई कार नहीं होंगी सी मैं ट्रेन के उपर गया तो बड़ा रश सी वो मैं अज भी सीन याद आता तो दो गीत गुरदास ने गाने दो हाकम ने गाने तो वो अज जी रात की दोपहर अज भी लोग याद करते हैं ये दोनों अपने अपने लिखे हुए गीत गाते नहीं जा मतलब गीत अपने अपने से तो गाना कट्ठे से एक जगह थी इन्होंने उस तो बाद जो बंदा स्टार हो जाता गुरदास को मकाम मिल गया पटियाले का बाई जी ने अपने घर की कबीलदारी सानू पालन की खातर जी उन्हें नहीं छड़े सानू तो वो गिदड़वा मिट्टी नाल ही प्यार से उन्हों का तो वो सोच सी कि पैसा कोई वड्डी गल नहीं ना होना चाहिए तो सानू सारे वड्डी गल ये नवी मान जी कि उन्होंने जो गाया जी परिवारक गीत लिए गाया लोगों के पहला अपन भैन अपनी माँ के नाल जिस तरह मेरे चरखे टुटकी मालवे तंद कट्टा के ना मेरी माता चरखा कत रही थी हौली हौली पूनी उन्हें थुक लाना पूनी टुट जानी उन्हें मतलब वेख्या माता भी मेरे चरखे टुटकी मालवे तंद कट्टा के मेरी माँ बड़ी खुश हुई उन्हें जफ्फी च लिया कहती पुत इदा के गीत हमेशा ही जेडे नील पत्थर बनते हैं कोका कड़वा दे माइया कोका कणक वगू पालिया तिया सहरे कर साड़िया तिया मतलब इदा के गीत आ कि लोग अज भी प्यार करते हैं उन्होंने गीतों बहुत ज्यादा प्यार दिता है आप उस गलते आने जो मान साहब तो सूफी साहब इकट्ठे स्टेजा से गाँवते सन हाँ जी जिम्मे कि रात के नाइट प्रोग्राम उदो उन्होंने कैसट आ चुकी सी कि नहीं जी नहीं जो कट्ठे गाँवते होंगे उदो कोई इदा दैसटा नहीं आई
ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਗੀਤ ਨੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਾਰਾ ਡੇਟਾਂ ਹਾਂਜੀ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਚਰਖੇ ਟੁਟਕੀ ਮਾਲ ਜਿਵੇਂ ਲੱਭਦੀ ਫਿਰੇਂਗੀ ਪੈੜ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਸੱਜਣਾ ਮੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲੀ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਹਾਕਮ ਗਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਗੁਰਦਾਸ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਗੁਰਦਾਸ ਗਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸਾਗਾ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਦਾ ਉੱਥੇ ਮਾਸਟਰ ਸਲੀਮ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਫਾਦਰ ਸੀ ਅਤੇ ਜੈਦੇਵ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਖਸਾਤ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਾਓ ਬਾਈ ਜੀ ਨੇ ਗੀਤ ਜਦੋਂ ਸੁਣਾਇਆ ਉਹ ਜੈਦੇਵ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਉਂਦੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਜੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਵੀ ਆਪ ਗੁਰਦਾਸ ਕੋ ਗਾਤੇ ਹੋ ਜਾਂ ਗੁਰਦਾਸ ਆਪ ਕੋ ਗਾਤਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦੋਨੇ ਸੇਮ ਬਾਤ ਸੀ ਮੈਂ ਕਾਪੀ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਅੱਜ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹੀ ਸੋਚਦਾ ਨਾ ਕਾਫੀ ਅਸੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਗੀਤ ਸਰਚ ਕਰੀਏ ਦੇਖੀਏ ਸੁਣੀਏ ਸੇਮ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇਹ ਦੋਨੇ ਕੰਪੋਜੀਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਾਉਂਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਕਾਪੀ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਜੋ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਣਾ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗੁਰਦਾਸ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਬੈਠਣਾ ਅਤੇ ਮੁਕੱਦਰ ਹੁੰਦੇ ਬਾਈ ਨੇ ਕਦੇ ਗਿਲਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੁਛ ਗਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਗੁਰਦਾਸ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਦੋਸਤ ਆ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਸੁਗਿਰਦ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕਦੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਲੈਣ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਗੁਰਦਾਸ ਤੋਂ ਕੁਛ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਲਿਆ ਜਾਂ ਗੁਰਦਾਸ ਨੇ ਕੁਛ ਮੈਥੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਨੇ ਪਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਦੇ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਹੀ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰਾ ਚੇਲਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਅੱਛੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿ ਕੇ ਗਾਇਆ ਜੋ ਬਚਪਨ ਦਾ ਹਸੀਨ ਪਲ ਆ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਦੇ ਹੋ ਰੋਈਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਇਆ ਸਿਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਸੀਨ ਪਲ ਮਾਣੇ ਆ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠਿਆਂ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਨੂੰ ਕਦੇ ਬਾਈ ਸੂਫੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੁਗਿਰਦ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਦੋਸਤ ਕਿਹਾ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਚੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਰ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬੜੱਪਣ ਪਰ ਸੀ ਗੁਰਦਾਸ ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਉਣਾ ਉਹਨੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੋਅ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਤਾਂ ਬਾਈ ਸੂਫੀ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਬਕਾਇਦਾ ਅਦਬ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਲਾਉਣੇ ਵੀ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨੂੰ ਹੀ ਵੇਖ ਕੇ ਲੋਕ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਛੇ ਦੋਸਤ ਆ ਹਾਂਜੀ ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਹੀ ਆ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਆਈਏ ਮਰ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਵੀਂ ਮਾਨ ਜੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਹ ਆ ਸੱਜਣ ਜੀ ਮੇਰੇ ਗੀਤਾਂ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪਾਇਆ ਨਾ ਡੂੰਘੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਾਲਿਆ ਮੁੜ ਕੇ ਆਇਆ ਨਾ ਮੇਰੀ ਲਾਸ਼ 'ਤੇ ਕਬਰੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਪਰ ਸੱਥਰ ਕਿਸੇ ਵਸਾਇਆ ਨਾ ਬਾਈ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਕੋਈ ਗਿਲਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੀਤ ਵੀ ਗਾਏ ਆ ਉਹਨੇ ਗੀਤਾਂ ਰਾਹੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ਼ਕੇ ਦੀ ਤਾਸ਼ ਖੇਡੀ ਪੱਤੇ ਪੁੱਠੇ ਪੈ ਗਏ ਮੰਗੀਆਂ ਸੀ ਬੇਗੀਆਂ ਅਤੇ ਗੋਲੇ ਹੱਥੀਂ ਰਹਿ ਗਏ ਹੁੰਦਾ ਤਾਸ਼ ਦੁੱਕੀ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਜਗ ਤਾੜੀ ਮਸ ਮਾਰਸ ਆ ਕੰਧਾਂ ਵੀ ਰੂਈਆਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਐਲਬਮ ਕਿਸ ਸੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਢੀ ਸੀ 1985 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਦੌਰ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਜੂਡ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਯੋਗਦਾਨ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜਾ ਚਮਕੀਲਾ ਰਮਲਾ ਸਦੀਕ ਜੀ ਅਤੇ ਸੋਲੋ ਗਾਇਕੀ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਨ ਬਣਿਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਗੀਤ ਗਾਉਣਾ ਤਾਂ ਬਗੈਰ ਹਾਂਜੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਤੋਂ ਗਾਉਣਾ ਅਤੇ 1985 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਗਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਲਾ ਯਾਰਾਂ ਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਹਾਂਜੀ ਸਮਰਾਟ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਚਰਨਜੀਤ ਹੂਜਾ ਅਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਬੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਐਲਪੀ ਡਿਊਟ ਵੀ ਸਿੰਘ ਜੋ ਵੀ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਨਵਾਂ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜੀ ਅਤੁਲ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਬੜੀ ਦੋਸਤੀ ਪੈ ਗਈ ਅਤੁਲ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਿੱਤਾ ਜੋ ਕੰਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹ ਖੁਦ ਬਾਈ ਦੀਆਂ ਆਪਦੀਆਂ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਕੰਪੋਜੀਸ਼ਨ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਬਣਾਈਆਂ 1985 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੰਨੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟੋਟਲ ਐਲਬਮ ਆਈਆਂ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਐਲਬਮ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਹ ਅਤੁਲ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਥੱਲੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਂ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੀ ਐਲਬਮ ਆਈਆਂ ਕੋਈ ਗਿਣਤੀ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕੋਈ 10-12 ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਈਆਂ ਅਤੇ ਚਰਨਜੀਤ ਹੁਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬੜੀ ਦਿਲ ਦੀ ਇੱਛਾ ਸੀ ਜੀ ਕਿ ਉਹ ਸਿਰਫ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਦੋਨੇ ਭਰਾ ਗਏ ਹਾਂ ਉਦੋਂ ਬੁੱਗਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਦੋਨਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੱਫੀ ਪਾਈ ਮਤਲਬ ਬਾਈ ਜੀ ਅਦੋ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਪੈਰੀ ਹੱਥ ਲਾਉਣਗੇ ਉਹ ਸੁਖ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਹੀਰੇ ਹੋ ਜੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਦੋਨੇ ਭਰਾ ਸਰਸਪਤੀ ਮਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ
फोटो लेके गए बाई ने आपके हाथ ना बनी अज भी वो स्टूडियो के अंदर लगी आ। तो उन्होंने सुख साहब ने कहा भी एक मैं तेरी एल्बम करना चाहना भी एक मैं तेन ऐसा थोड़ी जी गायकी की कोई कमी नहीं लिखण च कोई कमी नहीं मैं एक तेन तरासना चाहना साड़ी भी बड़ी दिल की इच्छा सी जी पर बदकिस्मत कि असी उस ना काम रहे बाई जी एक मूढ़ी बड़े ने जी उस तो बाद स्पीड कंपनी के मालक ने दिनेश भाजी जलंधर मौका मिले सानू उन्होंने सानू चेक देता कहिंदे यार लो चेक जिथे मर्जी कॉम्पीटिशन करो तो जिथे मर्जी जो थोड़ा स्टूडियो का हैगा पर नहीं परमात्मा को अच्छा लग्या तो ये एक जिंदगी का सफर आ यानी कि उन्होंने गायकी गाई है एक फकीरी तौर पर गाई आ मौज तौर पर गाई है वो गायकी के पिछे नहीं भजे ज्यादा नहीं जी अज के युग ला लो तुम नवी मान जी हाँ जी साढ़े घर आए हो पहला भी सुख साहब जो लोग मिले ने साढ़े घर कोई ना कद पहला बॉक्सर से अगर एक सधारण जे गरीबी चो उठे हुए छोटे छोटे घर च उठे हुए हैं जी तो रब की बड़ी रहमत आ हर चीज़ आ जमीन आ भी कई लोग मर जाते यार सानू इदा पैसा होना चाहिए तो भी कलाकार जाने तो बाद अज मैं थोड़े चैनल राही कहना भी सूफी साहब ने ना कोई ज्यौद्या किसी पैसे की डिमांड की आ ना वो जाने तो बाद मेला यार लगता इतने बड़े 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 फनकार आते हाँ जी सारी रात का मेला हों पाँच तो लेकर सुबह पाँच बजे तक कोई भी पंजाब का बंदा सानू ये गल कह दे थोड़े चैनल राही भी असी उस परिवार ने पैसा मंगया नहीं कई कलाकार ने बड़े माड़े हाल ने तो सानू बड़ी खुशी है कि असी जब तक जावांगे मेरे मैं चलिया जाना मेरे भतीजा मेरी मैरिज नहीं हुई तो ना सुख साहब ने कराई सी हाँ जी साढ़े गगन आ मैं उन्होंने कहा होया भी बेटा तुसी जिहड़ा मेला भी इन जिंदा रखना जिनी देर आप अगे भी चलता रहे भी दुआवां करते दुआवां करते फिर उन्हें कैस्टा ने की कुछ ना सी थोड़ा जिहा डिटेल दस सकते हो जी मेला यारां दा दिल वटे दिल झल्या दिलावे सुपना माही दा हाँ जी कुछ होर काफ़ी जिहड़ियां कैस्ट आई सी इन्हें राही वाले विरख ने की सी हाँ जी तो उस क्वाली जी मेरे मौला जी तुमने गजब कर दिया नोटों में सारा इलम बरती है नोट जब पास होते हैं नज़र धुंधली पड़ जाती है जी जी भी अपना बुरा कोई भी सब नोटों के अंदर ही आ भी इन्ना जहर सप के विच नहीं जिन्ना नोटों के है एक क्वाली की गल करिए क्वाली ये मान साहब ने ते सूफी साहब ने भी पहला गाई सी क्वाली नहीं जी वो होर क्वाली सी वो केड़ी क्वाली सी जो कहते हैं फिल्म दे विच गाई गई सी वो हबोर एक शो है सी रात दा इन्होंने मतलब एक पैरा सुख साहब बोल रहे थे एक पैरा गुरदास मान बोल रहे थे देख लैला तेरे मजनू का कलेजा क्या है वो कहते हैं कि खा पे मिल भी गया तो मिट भी गया तो बिगड़ा क्या है बड़ी लंबी टाइम कुछ जिनी की मेरी याद आ हाँ जी तो वो अक्सर ही हबोर के लोग आ जो गुरु चेले की गल कर रहे हैं वो उतों ही लोगों के अंदर एक वक्री जी चीज़ बन गई पर सुख साहब ने कदे कोई इदा की गल नहीं सी जिम्मे कि उन्होंने एक गीत से पानी बिच मारा डीटा कितने ना कितने सब तो हिट यही गीत होया सी गीत तो बड़े होर बड़े सोहने हैं जी जिस तरह वो जरा एक अज के युग भी परमात्म जी कह दें फरमा रहे हैं हाँ जी अजक जो फरमा भी गल कोके होंगी गल वो पजामा भी नहीं पाया हों लड़की हाँ जी ज कपड़े नगेज गल नगेजा दा की होंगी है मतलब वो जो गीत से असी बड़े अपने आप को खुशी हाँ साडे वड्डे वीर वरिंदर भाजी जिथे भी है परमात्मा को सलामत करे वो आए इतों खुद तो साढ़े एक सैकल होंगे छोटा जा जी वो सैकल तो सुविशा चले जाने असी लभ्या ना मिलया वो मतलब उस तो बाद उन्होंने मिले असी तो सुविशा ने कहते भी मैं गड्डी ले जाओ तो इस कल मैं शूट करनी है धर्मेंद्र का पिंड इतने सन्नेवाल नाल ही उत्थे एक दरगाह सी बहुत वड्डी हाँ जी उस दरगाह के उपर गीत फरमाया तो वो गीत जिहड़ा पानी विच मारा डीटा वो लोगों ने मतलब डीटा किसी नूं आम नहीं पता लगना सी वो लड़की जो मतलब इन्नी दुखी हुंदी आपदे प्यार च घरदिआं तों दुखी हुंदी आ उहदा जो शॉट आ उहनूं जो उहदी भावना उस डायरैक्टर ने उहनूं कीता इह गीत पहले ही रिकॉर्डिंग सी कोई फिल्म लई नहीं रिकॉर्डिंग हाँ जी उन्होंने उहनूं वरिंदर बाहरों आउंदा इदां करके दरगाह दे उपर ते उह लोगों ने ही बड़ा प्यार कीता उस फिल्म दे विच कोई एड्डी वड्डी होर कोई गल ही सी ये गुड़ नाल इश्क मिठा पहला तो एंड तो जिहड़ियां जिहड़ा पानी विच मारे डिटा लोगों ने बड़ा प्यार कीता।
गीत ने कि फिल्म इस गीत करके भी चली है लोग कहते हैं जन्म तो पहला दी गल्लां हां जी हां जी हां जी मैं उही गल करदा कि कुछ गीत सारे नालों घट पैसा वरिंदर भाजी कहते भी उस फिल्म घट पैसा लग्या तो सारे नालों वध कमाई सुफी साहब जफ्फी पी पा के जो मिले वो कहता यार सुफी मैनू जो इन्ना मैं पैसा लड़ता हुंदा सी भी इन्ना पैसा मैनू कई बार घाटा पैंदा ये पहली फिल्म आ भी जिहड़ी सिविल जुगड़ी होने के बावजूद भी मतलब इन्ना प्यार किया तो एक मैनू थोड़े मध्यम दे राही चैनल राही कहना कि अजकल बड़े गंदे गीत आ जिन्हां नूं प्रमोट करके पी टी सी पंजाबी चैनल फिल्म इंडस्ट्री वालों अवार्ड दिते जांदे ने जां कोई अर्जुन अवार्ड दिते जांदे ने मैं थोड़े चैनल राही कहना चाहुंदा कि हाकम सूफी को बंदा जिन्हें पंजाबी सभ्याचार नूं एक लील दे पत्थर की तरह एक नाम बनाया एक रख्या ते उन्हां नूं जो इज्जत मान बनना चाहिए सी वह नहीं दिता जी अवार्ड मिलना चाहिए सी मेरा गिला थोड़े चैनल दे राही भी वह सानू नहीं मिलिया साढ़े परिवार को कोई भी कंपनी तो भाई सूफी ने अज तक पैसा नहीं लिया जिमें कि उन्होंने अवार्ड कोई भी नहीं मिले जी ना जी ना एक दो छोटे मोटे अवार्ड मिले आ मन को आम मिल जाना गल वक् चीज होंगी भी जो वड्डा अवार्ड है जिस तरह फिल्म इंडस्ट्री अवार्ड करती है हाँ जी पता नहीं भी की कारण भी बंदे नू अन गया या किया गया देखो पंजाबी की सेवा मैंने दसो कि बंद ने की है हाँ जी जिन्हें भी पंजाबी अपने आप को वड्डे फनकार कहते हैं हाकम सूफी ने जन्म अनेक कलाकारों मैं दिता उस तो बाद सभ्याचार की सेवा इन्होंने की ही लोग गाने लगे उस तो बाद नहीं सभ्याचार कितने ना कितने सभ्याचार अपनी सेवा कर रहा पर सभ्याचार मां बोली नूं बोल के पैसा कमा रहे हैं आप कहने आप नहीं सेवा करते जी मैं वही गल करना हाँ जी भी कली सभ्याचार तुम दसो अपने आप को कई बंदे फकर कह देंगे हाँ जी मैं कहना कि साडा वीर फकर सी लोग कहते हैं उन्होंने सैकल से जाना सैकल से सादगी स्कूल चले जाना हाँ जी कई बार तो लोग कारा च उतरना भी उन्होंने अपने बच्चों को कहना पापा रुको एक मिनट सुख साहब जा रहे हैं एडे वे स्टार हाँ जी मैं उन्होंने फोटो करवाया मैनू सानू बड़ी खुशी होंगी है यार ये एक अपनापना कि अज के युग के किसी स्टार कलाकार मिलो पाँच उन्होंने बॉक्सर ने तुम गल ही नहीं कर सकते नहीं समय की भी लोड़ हैगी है जी आप कितने ना कि कही क्योंकि एक दो कलाकार से हादसा होया गा और लोड़ हैगी बाउंसर रखने की पर इन्ना भी नहीं कि अतवाद के टाइम जी भाई जी का खड़ा लगे मेरे छोटे वीर मेजर सिंह जिन्हों का बेटा गगन सूफी आने वाले समय से पंजाबी सभ्याचार की सेवा करेगा मतलब अतवादी आ गए होर लड़के गा रहे थे तो जो उन्होंने को तरह शर्टा थी तो लोग भज गए मतलब भाई सूफी कहना यार मैनू खुशी है कि तुम सुनो मैं भाई जी ने जो गीत गाया मित्र प्यारे नू हाल मरीदा का कहना उन्होंने उस टाइम जो 200 रुपया बाई नू दिता फिर उन्होंने क्योंकि वह भी एक आम सुधारण घर के मुंडे गए तो कहते सूफी सानू गी सला हाँ जी पानी विच मारा डेटा जी उन्होंने पानी विच मारा डेटा सुनिया तो वह चले गए वो खाड़ा अज भी पिंड बोधी वाले तुम पुछ सकते हो एक बहुत वड्डी प्राप्ति है अच्छा गाने वाले तुसी गल बॉक्सर की कर रहे हो हाँ जी कोई डर नहीं हुंदा वो हरी का पत्तना सी रात में 3-3 बजे आना उत्थे कमांडो लगी होनी हाँ जी उन्होंने मतलब रुकना यार सूफी सामने गां अतवादी है वो कहिंदा यार कोई गल नहीं जाना एक दिन हाँ जी मतलब सारी सेवा की असी सानू बड़ा उन्होंने कोई अपना दफ्तर भी नहीं बनाया ना जी ना कोई दफ्तर नहीं ना कोई टेलीफोन हाँ जी सभ्याचार की सेवा की गल जंगी राणे ते तुसी गल कर रहे थे हाँ जी जंगी राणे ते आपां फिर आ जाने हैं जंगी राणा स्कूल दे विच उन्होंने जिहड़ी जॉब की उसी जगह ही रिटायरमेंट है जंगी राणा पिंड एक वो पिंड आ बाऊ रजवली एक बहुत बड़ा कविसर होया जिन्हां दा पिंड साहोके सी साहोके सी जो कि पाकिस्तान दे विच चले पाकिस्तान दे सी एक बार आए सी इंडिया हां जी मैं तुहानूं दस्सदा कि वो जी नहर सी हाँ जी बाऊ रजवली जी नहर के उपर ड्यूटी कराया करते उस नहर के उपर जिन्हें भी ये गीत लिखे ने उत्थे अक होने अज के बच्चे पता नहीं अक की चीज़ आ हाँ जी उन्होंने अक न तोड़िया अक जो टुटिया तो वह खिंड गया हवा के अकां दे भंबूआं वांगू हाँ जी हाँ जी उन्होंने जो गीत किया अकां दे भंबूआं वांगू नहीं तेरे वादे उंड उंड खिंड गए तू लैके आउण दा लारा पता नहीं किहड़े पिंड गए वो सुबसी कहना भी एक औरत तो एक भंबू जो कदों उड़ जाते किसी के कोल दोबारा नहीं आते जी
वेखो ये उस नहर के उपर ही लिखे है। हाँ जी वेखो ये मतलब बाई जी गल करते हैं जी, बहुत अच्छी गल होंगी भी कोई फंकार उस जगह पर रहा वो कहना मैं उस धरती नाल ही उस लगाओ आ, सारी उम्र सेवा की, अज भी उस जिहड़ा पिंड बहुत इज्जत करता, बड़ी माण वाली गल आ। तो यही अच्छी गल होंगी है भी अच्छा लिखना, अच्छा लोग लाइक करते दुनिया के उन्होंने जिम्मे कला की गल करिए, गायकी की कला, गाने की कला, लिखण की कला, ड्राइंग की कला, हाँ जी हाँ जी, ये इन कला उन्होंने लगा किमें की कारण सी? गायकी तो बचपन की सी। हाँ जी वो अपनी गल जो आर्ट की गल कर रहे आप, ड्राइंग टीचर उन्होंने नाभे कोर्स किया, उन्होंने चित्रकारी का बड़ा शौक सी भी मिट्टी बना के बुत बना देना, बंदे का रूप द बना देना, जिस तरह लकड़ा खुंड आदमी का एक रूप बना देना, ये मतलब ड्राइंग टीचर के नाल इन्होंने चीज़ों एक तीन चीज़ा जी एक बंदे अंदर नहीं, कोई आपका कोई भी वड्डा फंकार तुसीं ला लो खुद लिखिया जिनी देर उन्होंने गाया। एक दीवा वाले सारी रात आर्ट फिल्म बनी आ, हाँ जी टवाणा साहब की एक बहुत वड्डी फिल्म आ, उहदे जिहड़ा टाइटल गीत आ नहीं लोगों को पता, जगजीत सिंह जो बड़े गजल गायक जो फिल्म इंडस्ट्री के, उन्होंने वो टाइटल गीत बाई का सारी फिल्म के दीवा वाले सारी रात वो सारा गीत ही हक सूफी का उन्होंने गाया गाया, पर सानू कितना कितने सानू ये लगता यार साढ़े परिवार ना धक्का होया, जो अवार्ड की गल कर रहे हैं अजकल जो घटिया जे अवार्ड आ बंदूकों के लड़कियों चक्की जाए नगेज दियाँ यार भी पता नहीं सभ्याचार की सेवा जेडे ब लोगों ने कहा यार सुभ तुम सभ्याचार की सेवा करो उन्होंने की, पर अवार्ड की लड़ाई साढ़े नाल कोई बंदा लड़िया नहीं यार, खड़िया नहीं कोई खड़िया नहीं आ मैं बजूर। सूफी साहब के किन्ना किन्ना ने लिखे हुए गाने गाए आ, जिस तरह कोका कड़वा दे माइया कोका फिल्म मावला गड़बड़ गुरदास मान की फिल्म जी वो मैं थोड़ा तां फिल्म का नाम लिया कि हाकम सूफी जलंधर दूरदर्शन के काफ़ी लंबा टाइम उदू पहला गा चुके सी, सरजीत ने कहा मैंने सूफी साहब तुम गीत दे दो भी मैं गाना चाहनी हाँ, पर कि ना कि फिल्म का जो डायरेक्टर आ उस भी कितना कितने कमी लगी आ, पर जो दुनिया तो हाकम सूफी चले जाते हैं गुरदास मान 2012 चार तरीक न दुनिया तो अलविदा हो जाते हैं, तो दूसरे दिन ऑस्ट्रेलिया से रो रहा कहते भी अब मेरा दुनिया तो कोई जिगरी यार गया, तो हाकम सूफी चले गया उन्होंने गीत उन्होंने गाया कोका कड़वा दे माइया कोका, ये खुद गुरदास मान भी पता लोगों भी पता, एक होर सी अलड़े कुआरी नहीं गल सुननी डॉक्टर फूल पटियाले तो ने, हाँ जी उन्होंने भी गाया, पर बाई ने कदे किसी ते गिला नहीं किया, उन्हें गीत चोरी भी हुए कि ना कि ये भी गल सुन मिली नहीं, लोगों ने वेखो जो सच हों असं भी कहने भी उन्होंने धक्का होया, अगर कोई किसी ना गल होंगी ही होंगी है, तो पर वेखो जिस तरह गीत गाए वो भी बड़े लोगों ने गाए पर गिला नहीं करते, वो कहना मैं एक भोला हाँ, जिस तरह कोई सूए दे उत्ते आ कहिंदा कोई चीज़ रख के कहिंदा मेरे उपर दी कई अनेक लोग चले गए अपने आप नूं वड्डे फंकार बन गए ने, कहिंदा मैनूं कोई गिला नहीं। एक गल होर करनी जिवें कि उह टीचर सी ते उह साइकल ते जांदे सी अक्सर, हाँ जी हाँ जी, ते उहनां दे झोले दे विच रोटियां होणियां ते इक डफली अक्सर ही रहिंदी सी उहनां कोले, डफली इक रहिणी उहनां दी कच्छ दे विच क्योंकि उहनां नूं इक साज इस तरह दा सी, हाँ जी वी डफली नाल जो डफली साज आ ते उहनूं पहले डफ कहिंदे हुंदे सी जिहनूं आपां मंत कह दें बजाया करते, हाँ जी वो डफली साज है जो हाकम सूफी की देना, ठीक है कि वह जी वध सेवा गुरदास मान ने की, किसी के हथ पता नहीं की आता किसी के कहना किसी ने कहा दमयार फलोहार जी चिमटे ना गाँव, हाँ हाँ मान साहब तो सूफी साहब डफली ना डफली ना गुरदास मान के हिस्से आ गई वधिया गल, हाँ जी भी उन्होंने डफली एक बहुत वड्डा प्रगट किया, तो सानू कोई गिला नहीं भी असी ये कहने भी मैनू गुरदास मान से छोटा जिहा गिला, वो किहड़ा जी वो गिला यह है भी हाकम सूफी जब तक जिंदा सी साढ़े घर आना उन्हें बड़े प्रेम न मिलना, मेरे भी कोई इदा उन्होंने कोई मतभेद नहीं, उन्होंने मैनू कहा भी मैं सुख सब घर आ रहा साढ़े घर नहीं आया तो उन्होंने गीत आ एक, तो मैं वो गीत रही कहना सज्जन मेरे यार मैं याद दे खुदा वर्गे इंज लगते ने अल्लाह के द्वार वर्गे, मैं कहना यार कि यार सी तेरा ये तेरा बचपन का यार तू 10 मिनट लिए नहीं आया, पर कि ना कि यार तू सच तक लिख दे, उन्होंने एक पीएचडी
किताब होंगी जिन्हों यूनिवर्सिटी पटियाले तो की मेरे घर वो जिस तरह तुम इंटरव्यू लैन आए हो जी वो मुंडा शेर शेरा शेरा कहते हैं वो कहना यार मैं पटियाले गया वो दफ्तर कोठी जी ने मेरी गल नहीं सुनी चंडीगढ़ गया मैं मनजीत मान को मैं फोन किया चला तो हर बंदे ने जाना कि पानी का बुलबुला जी तो सच लोगों को दसना कोई माड़ी गल नहीं कई बार कोई स्रोते इस तरह के होंगे नलायक होंगे ने हाकम सूफी वो परिवार ने भी झूठी शौहरत वाले नहीं असी लोगों पैदा किया हाकम सूफी किसी ने पैदा नहीं किया हाकम सिंह तो हाकम सूफी वो गुरु ने पैदा किया तो दुनिया के उत्ते नाम रोशन किया असी अज भी उस गुरु सदका करते हैं मेरा कहना भावा कि यार चार लैना तो तेन यार ज्यौद्या भी तू डरी गया हाकम तो मर तो बाद भी अब डरी जाना कितने ना कि चार लैने लिख दे यार भी वो रूह शांति मिलजू वो जो मैसेज से मैं गल कर रहा शेरे को मैं क्या जी मान साहब न मैं टाइम दे दो भी उस यूनिवर्सिटी पटियाले तो वो लिखना चाहते ने वो कहें जी उन्होंने टाइम ही नहीं मैं अपने आप से गिला अमीर आ चल कोई खास गल नहीं अमीरी मैं पैसों वाले अमीरी नहीं मैं कहता असं दिल दे अमीर हाँ सूफी साहब दिल दे अमीर से जिते किसी ने कहा गाया पैसे ले नहीं गाया सानू अज भी क्यों गला नहीं मैं कहना भी गुरदास मान परमात्मा थोड़े चैनल राही अच्छी पंजाबी सेवा की जिहड़ी कीती है होर लंबी सेवा करे साडे च कोई मतभेद नहीं कोई किसी कोई इदां दी होवे तां असीं फिर भी दुआ करदे हां बाबा जी कल होर करदे हां वो शमशान घाट दे नाल क्यों लगा रखदे सी वो कहिंदे अंत हर बंदे ने कि ना कि ना चले जाना शमशान घाट साडा कि दिने कोई लोग नहीं जांदे हुंदे सी उत्थे मटियां हुंदियां सी हाँ जी उन्हां मटियां नूं उन्हां दे ब्रदर गुरपंथ मान क्यों मान साहब तां बंबे चले गए उन्होंने पहला मटी साढ़े दादा सुचा सिंह से उन्होंने चक्की उन्होंने कपूर जेडे दादा से उन्होंने चक्की उन्होंने चक के उन्होंने मटिया साफ किया अज उस जगह के उपर लोग बैठते हैं सुख साहब ने ज्योद्या बड़िया बूटे फुला ने लाए ने बड़ी सेवा की लोग उन्होंने आनंद माणते हैं हाँ दरख्त भी बहुत दरख्त बड़े लाए ने तो एक फिर आर्ट की गल करते हैं हाँ जी आर्ट के उन्होंने किन्ने चित्र छापे ने चित्र मैं चाहना कि गुरु तेग बहादुर का चित्र आ मेरे घर वो लोगों को मैं चाहना कि थोड़े चैनल राही गुरु गोबिंद सिंह का तो गुरु तेग बहादुर का चित्र आ जिहड़ा मेरे घर पिया मैं चाहना कि असी पैसा नहीं लेना चाहते किसी तो भी वो फोटो नूं कोई इदां दा दानी मिल जाए सानू भी जिहड़ियां फोटोआं वड्डियां तो गुरु तेग बहादुर बंगला साहब गुरुद्वारे इच्छा साड़ी भी वो फोटो लगी जाए तो वह अज तक के इतिहास के गुरु तेग बहादुर की फोटो आ किसी चित्रकार ने मतलब बनाई नहीं गई जो मेरे घर सुख साहब बना गए ने अज तक किसी मैं दिखाई नहीं सिर्फ थोनों वो मैं दिखा चाहना कि लोगों को दिखाई जाए तो कोई अच्छा मिल जाए कोई गुरु महाराज क्योंकि मेरी जी हालात ने ढिला रहन करके नहीं मैं आप करता तो ये मैं इच्छा चाहना भी वह इदा द ही हो जाए तो फोटो लाजमी लोगों तक दिखाओ बाबा जी सूफी साहब जो चित्र बनाते तस्वीर बनाते हाँ जी हाँ जी उन्होंने कुछ बना के बेचते कि वैसे ही शौक ले सी? नहीं जी उन्होंने जो भी किया शौक ले किया गायकी किया भी है जो पहले मैं दस एक शौक से क्योंकि आप सरकारी टीचर से है इन्होंने गाना जिन्हें पैसे आ जाते वह मुंडिया दे देंगे तो चित्रकारी भी इदा दिन्होंने कोई चित्रकारी बनाई भी है तो गिफ्ट आ गिफ्ट किया आ भी जो मैं तुम्हें दस रहा ना अच तक गुरु तेग बहादुर की फोटो आ तुम लोगों दर्शन कराओगे तो एक बहुत वीडी साढ़े परिवार लिए होगी भी यार असी एक गुरु तेग बहादुर की फोटो है जी गुरु घर शीस घर दिल्ली असी अपने आप में दे सकेंगे तो लोगों तक वो फोटो कोई भी थोड़ा वर्ल्ड के फोटो मिलेगी जो उन्होंने आपकी चित्रकारी ना बनाई हुई है क्योंकि उन्होंने ओशो का स्नैच लिया हुआ सी आचार्य अंजीत तो कितना समा उन्होंने ओशो को रहे कि मेला यार जो मैं दस देना 85 तो बाद बड़ा लोगों को प्यार किया जो गैप पैन का कारण भी कैस्टा में समझौता नहीं किया कोई कंपनी वाले आ गए जिस तरह भी बाबा जी रिकॉर्डिंग करनी है उन्होंने कहना कोई गल नहीं तो वो पूने विरोध खाना तो इन्होंने काफ़ी लंबा टाइम उत्थे ओशो के आश्रम के कम इकट्ठे इकट्ठे हाँ जी फिर उन्हें विआह क्यों नहीं करवाया यही कारण से कि कोई होर कारण से विआह कराने का कारण यह हुंदा कि हर बंदे दे विच जिंदगी च कोई ना कोई घटना हुंदी है जो घटती है हर बंदे दे अंदर जिवें मैं तुहानूं पहला एक गल कीती सी ये जिथे ये चाहुंदा सी
वो लड़की दे घर दे नहीं मानते सी, लड़की ने सुसाइड कर लिया तो जिते साढ़े घर दे विआह करना चाहते इतने बाई ने नहीं अपने आप नूं इन्हें फिर सेवा की यार मैं विआह नहीं भी काफ़ी जिहड़े गीत आ मतलब उन्होंने गीतों राही अपने आप नूं कहता जाने कि विआह का समझौता नहीं किया फिर तुसीं क्यों नहीं विआह कराया नहीं एक गुल्ली डंडा होंदा एक हाँ जी हर बंदे अपनी जिंदगी जिहड़ा खेडदा तो जिहड़ा इश्क हुंदा ना ये बड़ा गंदा हुंदा कच्चा हुंदा है जी तो वह मैं भी कितना कितने पंगा लै लिया तो मैं उस सफल नहीं होया पर जो मैं कि हार मनी तो हार मन तो बाद मैं अपने आप न एक चंगे पासे काम किया साढ़े इतने गरीब बंदे बैठे ने झुग्गी वाले कदे तुसी उन्हां कोल चले जाओ जोगी बैठे ने मैं जो ओवर टाइम उन्हां बच्चों को चले जाना उन्हां कोल मैं अक्सर ही जाना हुंदा कदे उन्हां नूं विपता पैंदी क्योंकि वो लोग गरीब आ गरीब तो हर बंदा ही नफरत करता वोटा लै लेंगे ने उन्हां दे कोल नहीं आउंदे तां मैनूं कोई वोटा मैं अज तक कदे उन्हां नूं वोटां लई नहीं मैं कदे गया मैनूं प्यार आ गया इन्हां दे अंदर एक इंसानियत आ मैं उन्होंने समझाया भी एक जिहड़े बिल्ले आ जानवर ने जंगली इन्हां नूं मारना नहीं चाहिए वो मेरे आखे लाके उन्होंने चीज़ों काफ़ी हद तक उस मेरी इच्छा के मुताबिक मंजिल सही हुई जाने के तुसी एक बढ़िया राह चुने हुए सही राह मैरिज का जो अजकल किस तरीके की जिंदगी ज्यो रहे हो ठीक ठाक हो बढ़िया हाँ जी हाँ जी हाँ जी परमात्मा तो दुआ करते हैं भी ज्योना तो उस मालिक दे हत्थ आ तां मैनू चाहण वाले ने मैं हर साल जो मेला हाकम सूफी का करवाना 2013 तो लैके मेला यारां दा साबर कोटी साहब भी गा गए ने मेरिया भैन नूरा सिस्टर वगैरह साईं सुल्तान हर वाली शोक मस्ती जी पंजाब के वधिया फंकार ने ते कुछ वड्डे फंकार ने जिहड़े साडे तो रेंज चों बाहर आ जांदे पैसा मंगदे ने हाँ जी ते वह अपने आप के कल्ले नां दी फखर ने मैं भी तुहानूं कहना भी दोस्तो जिदन तुसीं चले गए थोड़ी याद च मेला नहीं लाउणा भी कम से कम यार कलाकार कोई भी वड्डा फंकार ने जिन्हां ने थोड़े तो पहला पंजाबी माँ बोली की सेवा की आ तुसी हमेशा ही टाइम कट के उस जगह पर जाना चाहिए कि लोगों नूं पता लगे लोग थोड़े नाल जुड़न भी यार अज कट होया कट्टर होया मैं एक थोड़े चैनल राही एक होर मदर राही थोड़े मैं गल करना चाहना नॉर्थ जोन कल्चर जिहड़े भारत दे च अरमिंदर शर्मा जी है जी उन्होंने मैनू मेरा कन्न फड़िया वो कहिंदा वी एक तां जिहड़ा अवार्ड आ वो आपां किसे माड़े कलाकार नूं नहीं देना जिन्हें सभ्याचार की सेवा की आपां उसे नूं देना वो मेरा बड़ा जिहड़ा मेरी दिलों बहुत वड्डी सेवा करता है कि नॉर्थ भारत के 10 स्टेटां दे जिहड़े नाच ने जद तक गिधड़ा साजिया जां बणिया वो लोगों नहीं वेख्या वो लोग वेख के अज भी मैनूं बड़ा तड़के जब मैं गया मेले तो दूजे दिन लोगों ने मैं जफ्फियां पालियां माता ने कहिंदी बाबा यार आ की चीज़ दिखाई है भी असीं पैसे नाल भी नहीं देख सकते लोग अपना मतलब सारी फैमिली हुंदी है बड़ा साडा एक सिस्टम टाइप हुंदा जिस तरह वड्डे शो हुंदे ने कुर्सियां दे उपर असीं करदे ने तां लोग सानूं बड़ा प्यार करदे ने तां असीं ये चाहुंदे आ कि कलाकारां नूं भी बेनती है मेरे वल्लों भी सेवा करनी चाहिए है जिवें कि तुसीं गायक सद्दे हो हाँ जी उन्हां दे जो कि मेला लाउंदे हो हाँ जी हाँ जी किन्नी क रेंज वाले गायक सद्दे हो रेंज तो जी मतलब हम मेरे को नूरा सिस्टर ने वड्डी रेंज वाले ने हाँ जी साबर कोटी है नॉर्थ जोन कल्चर वालों पर भैणा ने मैनू कोई इदा नहीं कहा यार वो कहिंदे जो दे देंगे ठीक है यानी कि पैसे लिए नहीं आए काफी पैसे लिए भी होने जिहड़े कि पैसा बहुत मांगदे हाँ जी यार कि गले अख्तर हाँ जी कैली भाजी वो भी बड़ा गाया बड़ा लोगों ने प्यार किया उन्होंने तो असी एडे उन्होंने फंकारा पैसा नहीं दे सकते पर नॉर्थ जोन कल्चर डायरैक्टर ने वो कहिंदा जी तुसीं उन्होंने बोर्ड लाओ मैं लेके आवांगा ਤਾਂ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਮੇਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਕਲਾਕਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਾਥ ਦੇ ਦੇਣ ਤਾਂ ਜੱਸੋਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਮੇਲਾ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਯਾਰ ਕੋਈ ਵੀ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਗੰਦਾ ਕਲਾਕਾਰ ਗੰਦਾ ਗੀਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨੇ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਦੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ ਪਰ ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜਾਊਂਗਾ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਗੀਤ ਸਾਡੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਚੱਲਣਗੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਗਗਨ ਹੋਰੀ ਅਰਮਾਨ ਹੋਰੀ ਬੋਵੀ ਆ ਹੋਰ ਵੀ ਆ ਸ਼ੋਕ ਧੀਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਡਿੰਪੀ ਢਿੱਲੋਂ ਨੇ ਜੋ ਸਾਡੇ ਇਸ ਮੇਲੇ ਨੂੰ ਰੂਪ ਰੇਖਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਹਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਜਦ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਿਆ ਵੀ ਮੇਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ
ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੱਕ ਸੁਫੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੋਕ ਕਹਿਣ। ਵਧੀਆ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੋਚ ਲੱਗੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕਾਫੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ, ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਗੱਲਬਾਤ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਫਿਰ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਸਮੁੱਚੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ, ਨਵੇਂ ਉੱਠ ਰਹੇ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਨੂੰ ਸੁਣੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਸੁਣੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਜ ਰੇਡੀਓ ਦੇ ਉੱਪਰ ਗੀਤ ਵੱਜਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਘਰਦਿਆਂ ਦੇ ਕੋਈ ਕਰੋੜ ਕਰੋੜ, ਦੋ ਦੋ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਵਿੱਚ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਵੀਡੀਓ ਕਰਕੇ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸਾਦੇ ਢੰਗ ਦਾ ਇੱਕ ਸਾਦੇ ਘਰੋਂ ਉੱਠਿਆ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਫੰਕਾਰ ਨੇ, ਜਦ ਉਹ ਗਾਉਂਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਵੀ ਵੱਡਾ ਕਲਾਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਾਊਂਡ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਉਹ ਗਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਵੀ ਕਿਤੇ ਪਿੰਡ 'ਚੋਂ ਲਿਆਂਦੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਾਊਂਡ 'ਤੇ ਗਾਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਹਿੱਕ ਦੇ ਜੋੜ 'ਤੇ ਗਾਇਆ। ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਫਖਰ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਲੀਆਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮਾਣ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਮਤਲਬ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਢਾਈ ਢਾਈ ਘੰਟੇ ਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਬਗੈਰ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਸਟੇਜ ਸੈਕਟਰੀ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਵੀਰ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ, ਸਾਨੂੰ ਫਖਰ ਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੰਮਾ ਟਾਈਮ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਮੁੰਡਾ ਆਇਆ ਇਹਨੂੰ ਗਾਉਣ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਲ ਵਾਲਾ ਇੰਜਨ ਆ ਭਾਫੜਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਦ ਮੈਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਢਾਈ ਤਿੰਨ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਕਦੇ ਉਤਰਨਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਕਲਾਕਾਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਨੰਗੇਜ਼ ਦੇ ਗੀਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਅੱਛੇ ਗੀਤ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਅਸਲੇ ਆ ਜੱਟ ਤਾਂ ਵੀ ਮਰਿਆ ਪਿਆ, ਬਦੁੱਖਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਸਮਝੋ ਬਾਹਰ ਆ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜੱਟੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਦੋਸਤੋ, ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਨੇ ਕੋਈ ਜੱਟ 'ਤੇ ਗੀਤ ਨਹੀਂ ਗਾਇਆ, ਕੋਈ ਜੱਟੀ ਦੇ ਗੀਤ ਨਹੀਂ ਗਾਇਆ। ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਣ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ, ਕਦੇ ਨੈੱਟ 'ਤੇ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਆ ਵੀ ਇਹ ਜੱਟ 'ਤੇ ਜੱਟੀ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਉਣ ਵਾਲੀ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਰ ਹੋਵੋਗੇ। ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਘਰੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜ ਕੀਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਫਖਰ ਗੱਲ ਆ। ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਜੋ ਬੰਦਾ ਗੀਤ ਗਾਊਗਾ ਸਦਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰੂਗਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ 1 ਕਰੋੜ ਦਾ ਪੈਸਾ ਪੈਕਟ ਆ ਉਹ 10-20 ਦਿਨ 1 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਆਣ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਗੋਨਿਆਂ ਨੇ ਮਾਨ ਦੇ ਘਰ, ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਕਹਿ ਦਿਆਂ, ਕੋਈ ਤਰਾਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਘਰ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਮੀ ਮਿਲੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਹਾਂ, ਬੜਾ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਕਾਲਜ ਰਜਿੰਦਰਾ ਗੱਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਬੇਟਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਦੇ ਗੀਤ ਵੱਜਦੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਾਰਾਂ ਡੇਟਾ ਸਦਾ ਤੱਕ, ਪੁੱਤ ਇਹ ਜੇ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਗਾ ਕੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਵੀ ਇੱਕ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਮਹਿੰਗਾ ਕਲਾਕਾਰ। ਮੇਰੀ ਵੀ ਇੱਛਾ ਸੀ ਉਸ ਕਲਾਕਾਰ ਨੂੰ ਬੁਕਿੰਗ ਕਰਨ ਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਮਿਲਿਆ। ਪਰ ਉਹਦਾ ਫਾਦਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦੀ ਇੱਕ ਯਾਦ ਨੂੰ, ਇੱਕ ਬੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ, ਇੱਕ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਵੀ ਯਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਲਜ ਟਾਈਮ ਪੜ੍ਹਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਯਾਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਯਾਰ ਉਸ ਕਾਲਜ ਟਾਈਮ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਆ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟਿਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਅੱਛਾ ਗਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਡੀ ਗੱਲ, ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੀ। ਇੰਨੇ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਲਵੀ ਮਾਨ ਜੀ ਦਾ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਧੰਨਵਾਦ ਦੀਆਂ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਾਬਾ ਨਛੱਤਰ ਸੂਫੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾਇਆ। ਇਹ ਸਨ ਦੋਸਤੋ ਹਾਕਮ ਸੂਫੀ ਦੇ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਨਛੱਤਰ ਸਿੰਘ ਸੂਫੀ, ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਲਾ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰੋ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕਲਾਕਾਰ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਗੀਤਕਾਰ ਪਲੇਅਰ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਕਮੈਂਟ ਬਾਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ। ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।